गुड मॉर्निंग दोस्तों। रात को हम यहाँ अंकलेश्वर पहुँच गए थे। यहाँ पे आके सो गए थे। अभी बजे सुबह के 6। अभी चाय वाय पी के रेडी हो गए और यहाँ से होंगे रवाना। चलो चलते हैं आगे। ये अहमदाबाद टू मुंबई जिसका मुंबई बोलते हैं, 6 लेन हाईवे। अभी हम सूरत से करीब 40 किलोमीटर पीछे हैं। अभी हम दोस्तों सूरत पहुंचने वाले हैं। सूरत ये है दोस्तों सूरत सिटी। जाम के हालात देख लो। ये भी कपड़े का, साड़ियों का बहुत बड़ा प्रोडक्शन हब है। कपड़े की बहुत सारी फैक्ट्रियाँ हैं यहाँ पे। सूरत इस रोड पे इतना ट्रैफिक है ना, अगर ये 8 लाइन भी हो जाए तो भी ये रोड है, इतना ट्रैफिक रहेगा। रोड पे रोड बनते जा रहे हैं, फिर भी ट्रैफिक का यही हाल है। कोई ऊपर से और रोड निकल रहा है। तो गुजरात में अब आम का सीजन शुरू है। जगह जगह ऐसी दुकानें, स्टॉलें लगी हुई है। पूरी आम की मार्केट है जगह जगह। ये वलसाड़ का आम उत्पादन का एरिया। हम वापसी पहुंचने वाले हैं। जब महाराष्ट्र शुरू हो जाएगा, गुजरात खत्म हो जाएगा। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, पेज को फॉलो करो। दोस्तों पहुंच गए वापी। ये है वापी सिटी। यहाँ से महाराष्ट्र शुरू हो जाता है। इधर साइड में सिलवासा। सिलवासा के लिए भी यहीं से घूमना पड़ता है। सिलवासा दमन के लिए यहीं से घूमना पड़ता है आगे जाके। मुंबई रह गई 180 किलोमीटर। दमन जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है। दोस्तों हम महाराष्ट्र में एंटर हो गए। तो महाराष्ट्र में घुसते ही अप डाउन शुरू हो गए। और एक बात और बताऊँ आपको, यहाँ पे बेचते हैं ताड़ी। रोड के किनारे पे ये छोटी स्टॉल लगी हुई है।
छोटी छोटी स्टार होंगे जो साड़ी बेचते हैं, वो नारियल के पेड़ से निकलती है। आ गया महाराष्ट्र बॉर्डर। महाराष्ट्र आरटीओ देखो यहाँ कितना जाम लगा होगा। ये महाराष्ट्र बॉर्डर पे लाइनें ऐसी ऐसी उधर भी दिख रही होंगी, ऐसी ऐसी 5-5-6 लाइनें लगती हैं यहाँ पे। अब ये बॉर्डर क्रॉस करेंगे, एक छोटा सा चालान होगा, चालान करवा के होगी महाराष्ट्र। ठीक है दोस्तों, बॉर्डर के उस पर चल के मिलते हैं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ऐसी ऑल इंडिया की टूर की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को फॉलो करें। आप लोगों की एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है, हौसला बनता है और वीडियो डालने को दिल करता है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं उस पर कल। अब होएगा कांटा हमारा, कांटा होने के बाद जाएंगे आगे। महाराष्ट्र बॉर्डर पे 2000 का चालान करवा के अभी निकलेंगे आगे। एक भाई और आ गया चालान के लिए, सारा दिन यही काम चलता है यहाँ बॉर्डर पे। तो महाराष्ट्र में घुसते ही घाट शुरू हो गए। यहाँ से बम्बई रहेगी 100 किलोमीटर। चारों तरफ जंगल ही जंगल। इधर सनसेट हो रहा है, प्यारा लग रहा है। रोड का काम चल रहा है। दोस्तों पहुंच गए मुंबई के पास। आज तो स्टे होगा यहाँ पे, होटल सवेरा। यहाँ से निकलेंगे रात के करीब 2 बजे, मुंबई क्रॉस करेंगे और सुबह मिलेंगे आपको। आगे देखते हैं कहाँ दिन निकले, सुबह होगी। ठीक है दोस्तों, गुड नाइट।